अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मुदस्सिर वेलकम बैक टू माय चैनल। तो कैसी मेरी यूट्यूब की फैमिली। तो यार ये वीडियो जो है वो लैपटॉप से रिलेटेड है, क्योंकि बहुत दिन हो गए थे मैंने लैपटॉप से रिलेटेड वीडियो बनाई नहीं थी, क्योंकि मैं शॉप पे काफ़ी बिजी था। और ये लैपटॉप है जिसके अंदर हमने SSD लगानी है और सेकंड हार्ड ड्राइव कैडी लगानी है। ये जिसका लैपटॉप है उनकी तरफ से मुझे परमिशन एक दिन की कि आप एक दिन लेके सुकून से काम करते हैं। तो फटाफट चलो फिर स्टार्ट करते हैं और उसमें SSD लगाते हैं। और हो सकता है ये वीडियो थोड़ी सी तवील लंबी हो जाए, लेकिन आपका भाई जो है आपको बोर नहीं होने देगा। तो ये SSD है FireQuota 128 GB और ये सेकंड हार्ड ड्राइव कैडी है। लैपटॉप में से जो हार्ड ड्राइव निकलेगी वो सेकंड हार्ड ड्राइव कैडी में लगाएंगे और ये आ गई आपकी 128 GB। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बैटरी निकालेंगे, क्योंकि कोई भी लैपटॉप खोलने से पहले जो है हम लोग पहले बैटरी निकालेंगे, इसका पावर कनेक्शन हम डिसेबल करेंगे और उसके बाद फिर आगे फर्दर स्क्रू खोलेंगे लैपटॉप के। अब हम इसका C पार्ट खोलेंगे, जिसको हम टच पैड कहते हैं। और टच पैड खोलने के बाद इसका नीचे से D पार्ट इसका निकाल देंगे। तो D पार्ट खुलने के बाद ये आप देख सकते हैं इसकी रैम, हार्ड ड्राइव, हीट सिंक, फैन सब हमें नज़र आ रहा है। तो अब हम इसकी हार्ड ड्राइव निकालेंगे। और ये हमने हार्ड ड्राइव निकाल ली है। ये आ गई हमारी SSD 128 GB। SSD को मैं इनबॉक्स कर रहा हूँ। 128 GB SSD। SSD लगाने के लिए हार्ड ड्राइव के स्क्रू खोलने पड़ेंगे और इसके अंदर हम यहाँ पर इसको फिक्स करेंगे SSD के अंदर। और ये हमारी SSD रेडी हो गई है और इसको हम लगाएंगे हार्ड ड्राइव की जगह पे और इसको कनेक्ट कर देंगे मदरबोर्ड से। उसके बाद SSD के स्क्रू लगेंगे चारों तरफ और ये आप देख सकते हैं कि SSD जो है वो इंस्टॉल्ड हो गई है। उसके बाद नीचे का जो D पार्ट है जो हमने खोला था SSD लगाने के लिए, उसको हम वापस लगाएंगे। और D पार्ट के सारे स्क्रू जो हमने खोले थे वो वापस लगाने के बाद इसमें हम बैटरी प्लेस करेंगे। और ये आप देख सकते हैं कि SSD इसमें मैंने इंस्टॉल कर दी है और इस वक्त जो है इसमें विंडोज़ मौजूद नहीं है, तो मैं USB लगा के इसके अंदर विंडोज़ इंस्टॉलेशन करूँगा। ये 5th या 6th जनरेशन का लैपटॉप है, तो इसके अंदर विंडोज़ 10 होगी। तो हम इसमें विंडोज़ 10 इंस्टॉलेशन पे लगाते हैं।
ये आ गई हमारी सेकंड हार्ड ड्राइव कैडी और इस हार्ड ड्राइव कैडी के अंदर हम हार्ड डिस्क लगाएंगे जो 1 TB लैपटॉप से निकली थी। ये हार्ड ड्राइव मैं लगा रहा हूँ इसके अंदर और ये कम्प्लीटली यहाँ पे मैंने अटैच कर दी है सेकंड हार्ड ड्राइव कैडी से। इसके पीछे जो 4 स्क्रू हैं ये हम लगाएंगे। और सेकंड हार्ड ड्राइव कैडी को CD रोम की जगह पे प्लेस कर देंगे। और विंडोज़ इंस्टॉल हो गई है और लैपटॉप बिल्कुल रेडी है। और ये देखें मैंने टाइमर लगा दिया है। टाइमर लगाने से आपको अंदाज़ा होगा कि ये ज़्यादा से ज़्यादा 17 सेकंड्स में विंडोज़ पे आ जाएगा बिल्कुल। तो SSD की स्पीड जो है वो इतनी ज़बरदस्त होती है, इसीलिए इसके प्राइस भी ज़्यादा होते हैं और लोग ज़्यादा रिकमेंड भी यही करते हैं। आप ये देखें 17 सेकंड्स के अंदर जो है ये डेस्कटॉप पे मौजूद है i3 6th जनरेशन। ये C का पार्टीशन जो है 128 GB का है और जो बाकी पार्टीशन है वो 1 TB की हार्ड ड्राइव के हैं। अब विंडोज़ तो कंप्लीट हो गई है तो मैं अपनी हार्ड ड्राइव लगाता हूँ एक्सटर्नल और उससे हम ड्राइवर इंस्टॉल करेंगे। तो ये 7 ड्राइवर्स हैं, इनको हम इंस्टॉलेशन पे लगा देंगे और बस ये कुछ ही सेकंड्स के अंदर जो है वो अपने आप को कंप्लीट कर लेंगे। और ये कंप्लीट हो गए हैं और लैपटॉप को मैं रीस्टार्ट करूँगा ताकि इन ड्राइवर्स का जो इफ़ेक्ट जो है वो हमारे लैपटॉप पे आ जाए। तो फाइनली जो है वो इंस्टॉल हो चुके हैं ड्राइवर्स और लैपटॉप बिल्कुल रेडी है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि SSD की स्पीड इतनी तेज़ होती है कि 17 सेकंड्स के अंदर के डेस्कटॉप पे आ गई। और अगर आप भी अपने लैपटॉप को स्पीड अप करना चाहते हैं तो मेरी शॉप विज़िट कर सकते हैं। मेरी शॉप जो है वो टेक्नो सिटी में है। मैं कंप्लीट डिटेल्स जो हैं वो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो वहाँ से आप मुझसे कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। और उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दिएगा। चैनल पर अगर पहली बार देख रहे हैं मेरी वीडियो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिएगा। मैं इंशाल्लाह आपसे मिलूँगा इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the road